अगर यूरिया का टंकी खराब हो जा रहा है, उसमें माल जम जा रही है, उसको गर्म पानी से साफ कीजिए तभी जाके सही होगा, नहीं तो सीजन में परेशान हो जाएंगे। देखिए मेरा हो चुका है। पिस्टन है का हो मिस्त्री? सेंसर है। सेंसर है ना वो। देखिए मोबिल पड़ रही है, पलटी हो रही है। जरा पका हो गरम बा फुल पानी देखा ना, वाला इस कलर में चेंज हुआ। नीमक डाल रहा अब छोड़ दिन भैया वो वकील साहब कहले ना नहीं काम करे के। यूरिया निकाल के टंकी साफ करके गाड़ी खड़ी है भाई, लेकर भाई चलो। उड़त ना भी है, इतनी लूड़ा बना दी का वो मिस्त्री भैया। बनाए पड़ी ना। ए छोटू पेचकस चाहिए ना वो। आओ जाना बड़ा वाला पेचकस लाना बाबू। ए छोटू बड़ा वाला पेचकस लाओ। ए आइल बाबू जी भैया। औ ललकस नहीं हुई ना। औ टेड़का वाला ला दी का, टेड़का वाला से वो साफ हो जाए, फंस जाए तो कपड़वा चारो। चलो छोड़ दो, लेके आओ वहां से बड़ा वाला पेचकस। वहां से वो वाले कंपनी लगे से। करिक्का वो सब नहीं करिक्का ना छूटी, सफेद का बहुत छूटी ना भैया। हाथों डाल के देखी का वो। अरे फूटवा ना करी, मेरा पेंट है वो। पेंट ना ये यूरिया कितनी है, अथवा छोटा था मेरे पेंट है वो।